हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बुलेट मास्टर पर। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं रॉयल एनफील्ड की यूसी मॉडल क्लासिक, और इसमें सेल्फ मारने में एक आवाज़ आ रही है। और किस तरीके की आवाज़ आ रही है, कभी आपकी गाड़ी में अगर इस तरीके की आवाज़ आती है तो आपको क्या काम करवाना पड़ सकता है और किस चीज़ की आवाज़ है, आपको दिखाते हैं। पहले करते हैं गाड़ी को स्टार्ट और आपको सेल्फ मार के दिखाता हूँ। पहले तो चाबी कर दिया हमने ऑन फ्रेंड, अब सेल्फ मारेंगे। आप देख रहे हैं सेल्फ मारने में किस तरीके की आवाज़ आ रही है गाड़ी से, जैसे कोई चूड़ी वगैरह कुछ टूट गया है वो। और इसमें जो प्रॉब्लम है आ रही है फ्रेंड्स, वो किस चीज़ की है जो इसमें साउंड आ रहा है, ये आपको सुनाई दे रहा होगा फ्रेंड्स। गाड़ी वालों से किसी ने बोला कि इसका सेल्फ का वन वे ख़राब है, और इसका जो है फ्रेंड्स जो साउंड आ रहा है सेल्फ का वन वे ख़राब नहीं है। जो इसमें दिक्कत है, इसकी सेल्फ की मोटर, उसके बैरिंग ख़राब हो चुके हैं और इसका हमें सेल्फ चेंज करना पड़ेगा फ्रेंड्स। और सेल्फ चेंज करने के लिए हमें क्या क्या खोलना पड़ेगा वो भी आपको बताता हूँ फ्रेंड्स। पहले खोलना पड़ेगा हमें ये सेल्फ वाला कवर, एलेन की बोल्ट होता है इसमें। अब खोलेंगे इसका ये वायर सेल्फ वाला। और उसके बाद फ्रेंड्स दो बोल्ट हमारे यहाँ पर हैं, इनको खोल लेते हैं फटाफट से। एलेन की बोल्ट हैं। फाइनली फ्रेंड्स हमारे इधर से सारे बोल्ट खुल चुके हैं। अब चलते हैं दूसरी तरफ, उधर भी एलेन की बोल्ट लगे हुए हैं, उनको भी खोलते हैं फटाफट से। कुछ इसी तरीके से हमारे यहाँ पर 4 बोल्ट लगे हुए हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। इन चारों बोल्टों को हमें खोलना है, पहले खोल लेते हैं फटाफट से। बाकी फ्रेंड्स हमारे बोल्ट खुल चुके हैं, अब निकालते हैं इसको बाहर। जो इसमें आवाज़ आ रही थी फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये वाली आवाज़ थी, ये जो देख रहे हैं आप आवाज़। बाकी करते हैं इसकी साफ़ सफाई यहाँ से, और नए सेल्फ की स्टार्टर मोटर डालनी पड़ेगी हमें। चेंज करते हैं इसे फटाफट से। फाइनली फ्रेंड्स हमारी साफ़ सफाई हो चुकी है, करते हैं फिटिंग चालू। फ्रेंड्स ये है इसकी सेल्फ की मोटर नई, और जो इसकी एमआरपी है वो है 2500 रुपये। ये लगेगी यहाँ पर, लेकिन डायरेक्ट इस तरीके से नहीं लगानी है, इस पर हल्की हल्की हमें बॉन्ड लगानी है। बॉन्ड लगाते हैं, और बॉन्ड इसलिए लगाई जा रही है क्योंकि लीकेज ना हो यहाँ से ऑयल। वैसे तो इसमें ऑयल रिंग लगी होती है फ्रेंड्स। कुछ इस तरीके से
और इसी तरीके से बॉन्ड हमें यहाँ पर भी लगानी है। फाइनली फ्रेंड्स, हमारा सेल्फ वगैरह फिटिंग हो चुका है, सारे नट बोल्ट वगैरह टाइट हो चुके हैं, और जो इसमें साउंड आ रहा था वो ख़त्म हुआ कि नहीं हुआ वो आपको चेक कराते हैं। गाड़ी में मारता हूँ मैं सेल्फ, चाबी कर रखी है मैंने ऑन। अब आप देख सकते हैं पहले किस तरीके का साउंड आ रहा था फ्रेंड्स सेल्फ मारने पे। जो आवाज़ आ रही थी पहले फ्रेंड्स सेल्फ मारने पे, वो हमारा साउंड ख़त्म हो चुका है। जो इस गाड़ी में प्रॉब्लम थी, जिस काम के लिए हमारे पास आई थी, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है फ्रेंड्स। बाकी फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।